नमस्कार दोस्तों, लर्निफाई वेबटेक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। आज हम साउंड प्रॉब्लम का वो सॉल्यूशन जानने वाले हैं जो अक्सर सभी को परेशान करता है। ये मेरे सामने एक सेट है, इसमें साउंड की प्रॉब्लम है। कभी भी साउंड आ जाती है, कभी भी चली जाती है। अब इस फॉल्ट को कैसे बनाएं? देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा साउंड ना आने के लिए क्या क्या जिम्मेदार है। हो सकता है ये स्पीकर खराब हो, या हो सकता है ये ऑडियो आईसी खराब हो, या हो सकता है ऑडियो आईसी पर सप्लाई ना आती हो, या हो सकता है प्रोसेसर ने ऑडियो आईसी को म्यूट कर दिया हो। अब मेरे पास जो कस्टमर इस सेट को लाया है वो भी एक सर्विस सेंटर चलाता है, तो उसने ये सारे काम करके देख लिए, उसके बाद भी ये प्रॉब्लम ज्यों की त्यों है। अब इसे कैसे बनाएं हम, आज आपको इसको बनाने का तरीका देता हूँ। एक ऐसा जुगाड़ बताता हूँ कि जो 100% रिजल्ट तक हमें लेकर जाएगा। वो क्या जुगाड़ है? देखिए, ये सारी चीज़ें तो कोई भी चेक कर लेता है कि हमने ऑडियो आईसी को चेक कर लिया, चेंज कर लिया, या फिर इसमें मॉड्यूल लगा कर देख लिया, स्पीकर चेंज कर लिए, इसकी सप्लाई चेक कर ली। समस्या तो तब आती है जब प्रोसेसर इसको म्यूट कर देता है, उसे हम नहीं ढूंढ पाते हैं, या कहीं और से प्रॉब्लम हो जाए। तो ये सारे सॉल्यूशंस आज आपको बताता हूँ। अगर इसको प्रोसेसर ने म्यूट कर दिया है तो क्या करना है, और या फिर दूसरा सॉल्यूशन जो मैंने बताया उसके लिए क्या करना है। अगर इस तरह की सिचुएशन आपके सामने आए तो आपको पूरे मदरबोर्ड में जहां भी 3.3 वोल्ट आते हैं वहां से एक जंपर उठा लेना है। अब मैं आपको इसी पोजीशन में दिखाता हूं। ये मैंने इसका मदरबोर्ड ओपन कर लिया। देखिए, अब इस मदरबोर्ड में सबसे अहम कड़ी जहां हम ध्यान नहीं देते वहां पहुंचिए। ये ईयरफोन जैक है, इसके बारे में तो आप सब जानते होंगे। यहां से हमें इस फॉल्ट को बनाना है। मैं इस मदरबोर्ड को पलट देता हूं। अब देखिए, इसमें कभी कभी साउंड का आ जाना और कभी साउंड का चला जाना इस ओर संकेत करता है कि ये ईयरफोन जैक भी खराब हो सकता है, या हो सकता है प्रोसेसर ने इसको म्यूट कर दिया हो। अब देखिए, हमें क्या जुगाड़ करना है। मैंने इसे पलट दिया तो ये ईयरफोन जैक के पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं। हमें क्या करना है, 3.3 वोल्ट का एक जंपर ले लेना है। जहाँ भी मदरबोर्ड में 3.3 हो, 1.8 हो, 2.5 हो, कुछ भी वोल्टेज की ज़रूरत है हमें। जो भी वोल्टेज हो चलेगा, 3.3 से ज़्यादा नहीं। 3.3 वोल्ट का जंपर लेना है और इस ईयरफोन जैक में जहाँ ग्राउंड है उस पिन को छोड़ दीजिए। मैं चेक कर लेता हूँ, ये ग्राउंड है, तो इस पिन को छोड़कर बाकी की ये पिनें बची 1, 2, 3, 4। इन चारों पिनों पर उस 3.3 वोल्ट के जंपर को टच करके देखिए। यहाँ टच किया, आवाज़ आई क्या? नहीं आई। तो यहाँ टच किया, नहीं आई। तो यहाँ जिस पॉइंट पर टच करते ही आवाज़ आ जाए वहाँ एक परमानेंट वोल्टेज का जंपर दे दीजिए। 3.3, 2.5, 1.8 जो भी वोल्टेज आपको मिल जाए आसानी से वहाँ उसका जंपर दे दीजिए। प्रोसेसर ने इसको जो म्यूट कर रखा है वो म्यूटिंग से बाहर हो जाएगा सेट। ये भी एक बड़ा सॉल्यूशन है। अगर इस तरह से भी आवाज़ ना आए तो क्या करना है, उसके लिए आपको एक और जुगाड़ दिखा देता हूँ। देखिए, फिर से आवाज़ आ गई। ड्राइवर से उसको जलाएंगे, अब कैसे उसके ये अपने आप आवाज़ का आना और जाना, सिस्टम ही खत्म। मैं थोड़ा सा एक रंग आपको एक जुगाड़ बताता हूँ। आप इस तरह की एक और जो दूसरे रंग का तार है उसको माचिस की तीली या लकड़ी की कोई भी सीख ले लीजिए, या चाहे तो ईयरफोन भी ले सकते हैं, और इस ईयरफोन जैक में इसे डाल दीजिए। ये डाल दिया। ईयरफोन जैक में हमने इस लकड़ी की स्टिक को डाल दिया। इसको लगा कि इसमें ईयरफोन लग चुका है, तो इसने उस आवाज़ को डिस्कनेक्ट कर दिया और ईयरफोन में आवाज़ को प्रवाहित कर दिया। ये सभी एलईडी में यही कनेक्शन होते हैं। अब हमें जुगाड़ क्या करना है, ये पहले इसका स्ट्रक्चर आपको बताता हूँ। इसमें 3 तरह की पिनें होती हैं इस टाइप की, और एक पिन यहाँ टच है, ये 2 पॉइंट टच हैं, एक डिस्कनेक्ट है। हमने जैसे ही इसमें ईयरफोन जैक लगाया तो यहाँ से डिस्कनेक्ट होकर ये यहाँ कनेक्ट हो जाता है। हटाया तो वापस यहाँ कनेक्ट, लगाया तो यहाँ कनेक्ट। तो यहाँ कनेक्ट हुआ
तो ईयरफोन में आवाज़ आने लग गई, यहाँ कनेक्ट हुआ तो स्पीकर में आवाज़ आने लग गई। लेकिन जब ये ख़राब हो जाता है तो ये पिन बीच में ही रह जाती है, ना यहाँ टच ना यहाँ टच, तो दोनों साइड की आवाज़ ब्रेक हो जाती है। कभी ये यहाँ टच होती है तो आवाज़ आ जाती है, नहीं तो चली जाती है। तो हमने यही कर दिया, इसको ब्रेक कर दिया। देखिए मैं निकालूंगा तो आवाज़ आ जाएगी, ये आ गई, बुरी तरह खराब हो चुका, और ये लगा दिया तो आवाज़ चली गई। अब हमें जुगाड़ क्या करना है, अगर इससे आवाज़ ब्रेक है तो उसे कैसे बनाना है वो तरीका आज आपको बताता हूँ। किसी भी सेट में अगर बार बार आवाज़ परेशान करे, आए जाए, कभी भी आ गई कभी भी चली गई, तो ये जुगाड़ कीजिए, 100% सफलता मिलेगी आपको। अब मैं इस स्टिक को निकाल कर आपको दिखाता हूँ। इसे हम निकालेंगे, ये आवाज़ आ गई हमें क्या और लगाना है? फिर से लगा दिया। अब जुगाड़ क्या करना है वो देखिए, इसे लगाइए तो ये डिस्कनेक्ट हो जाएगा। अब एक चिमटी ले लीजिए और चिमटी से जो ग्राउंड की पॉइंट है उसे छोड़ दीजिए। ये ग्राउंड था, इसे छोड़ दिया। अब किसी भी एक पिन को 1 नंबर मान लीजिए। मान लीजिए हमने इसको मान लिया 1 नंबर, तो 1 और 2 को टच करके देखिए आपस में क्या आवाज़ आती है। अगर इससे ना आए तो 1 और 3 को टच कीजिए, ना आए तो 1 और 4 को टच कीजिए। इससे भी ना आए तो 2 और 3 को टच कीजिए, फिर 2 और 4 को टच कीजिए। उससे भी ना आए तो 3 और 4 को टच कीजिए। किसी न किसी एक पिन को टच करते ही 100% आवाज़ को आना ही पड़ेगा। देखते हैं, मैं पहले इसको 1 नंबर मान लेता हूँ। इसे इससे टच करता हूँ, क्या आवाज़ आई? नहीं आई। अब मैं 1 को 3 से टच करता हूँ, क्या आवाज़ आई? नहीं आई। अब 1 को 4 से टच करता हूँ, नहीं आई। 2 को 3 से टच करता हूँ, आ गई। ये देखिए, ये आई गई, आई गई, आई इसके बाद मैंने गई, टेस्टर आई। से इनको जलाया। यही ये बैटरी पॉइंट प्रॉपर जल ओपन गई। है जिसके कारण आवाज़ प्रॉब्लम देती है। हमने इसमें एक स्टिक को डाला, ये स्टिक इसके अंदर डाल दी और जिससे आवाज़ परमानेंट चली गई। अब इन दोनों पॉइंट्स को हमने मिलाया तो आवाज़ आ गई, बैकलाइट ड्राइवर को बन गया काम। हमें इन दोनों पॉइंट्स को परमानेंट शॉर्ट कर देना है, हो गया काम। अब इसके बाहर ये आवाज़ की प्रॉब्लम आनी ही नहीं है। ये देखिए कितना बड़ा जुगाड़ बना दिया मैंने। इस ईयरफोन जैक को शॉर्ट करके यहाँ से हमने इसकी जड़ को पकड़ा। इस तरह की जड़ पकड़ना सीखिए दोस्तों, फॉल्ट तो बनेगा ही। इस तरह के सैकड़ों जुगाड़ हम आपको बनाना बताते हैं ट्रेनिंग के दौरान। अभी रत्नागिरी महाराष्ट्र में दिसंबर लास्ट वीक में हमारा एक ज़बरदस्त सेमिनार होने वाला है। उस सेमिनार में आप आइए। अगर आपको इस तरह की ट्रेनिंग लेना है तो ऐसे ऐसे सैकड़ों जुगाड़ आपको बताए जाएंगे। मेरे अलावा भी हिंदुस्तान के जाने माने ट्रेनर मौजूद रहेंगे, मिस्टर यूनिस खान, मिस्टर रजाक अली। इन दोनों की ट्रेनिंग का लाभ भी आपको मिलेगा। आपको अगर आना है तो स्क्रीन पर मेरा नंबर है, उस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए और अपनी सीट को रिजर्व कराइए। ये 3 दिन आपकी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। हम इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हैं, इसकी आवाज़ को परमानेंट बनाते हैं। ये देख लेना है। ये आवाज़ इसकी इस परमानेंट पैनल बन में चुकी है। क्या एक पे अब मैं एक जंपर यहाँ मारूंगा और इस स्टिक को बाहर निकाल दूंगा, हो गया काम। कस्टमर को पता ही नहीं लगेगा क्या किया और 100% रिजल्ट आएगा। आगे ये प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं आएगी। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।